ये है हमारे मेहनत का फल। हमने इंतज़ार किया, हमें फल मिला है। आपका भी मन कर रहा होगा जैम बनाएं, जली बनाएं, खाएं, लेकिन कुछ नहीं हो सकता मेहनत के फल का, क्योंकि सब में कीड़े लगे हैं। बरसात के बाद मिले मेहनत के फल में कीड़े होते हैं, इसलिए सबकी कंपोस्टिंग होगी। तो ज़रूरी नहीं है मेहनत का फल जब मिले तो काम भी आ जाए। अब भगवान टाइम पे देते नहीं हैं तो इंसान क्या ही कर सकता है।